सो हेलो दोस्तों, सुबह सुबह हो जाते हैं हम तैयार क्योंकि हमें आज जाना था कॉलेज। ऑटो में बैठते हैं और पहुंच जाते हैं कॉलेज। फिर कॉलेज में थोड़ी सी कोडिंग वगैरह करते हैं, लाइब्रेरी में जाके थोड़ा बहुत पढ़ाई करते हैं। फिर हो जाता है हमारा लंच, और लंच में हम बंक मार के भागने की सोचते हैं, मगर आज सिक्योरिटी टाइट होने के कारण हम भाग नहीं पाए। फिर जैसे तैसे हम टाइम पास करते हैं और बच जाते हैं 3, हमारी कॉलेज की हो जाती है छुट्टी। लेकिन कॉलेज छुट्टी होने के टाइम पर अचानक बारिश होने लग जाती है, जिसकी वजह से हमें भीगते हुए आना पड़ता है घर। और इस ब्लॉग को मैं करता हूँ यही एंड। सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस।